ठंडी रात थी, सड़क सुनसान थी। एक छोटा सा पिल्ला भीगा हुआ चुपचाप बैठा था। उसकी आंखों में डर था और गले में बंधी एक पुरानी रस्सी जैसे बता रही हो कि किसी ने उसे छोड़ दिया था। गाड़ियाँ आती रहीं, जाती रहीं, लोग गुजरते रहे, लेकिन कोई भी उस पिल्ले के पास नहीं रुका। भूख और थकान से उसने धीरे से सिर झुका लिया, मानो उम्मीद भी अब साथ छोड़ रही हो। तभी अचानक एक नन्हा सा हाथ आगे बढ़ा, प्यार से उसके सिर पर रखा। पिल्ले ने आंखें खोली और पहली बार महसूस किया कि वो अकेला नहीं है। उसकी पूंछ हिलने लगी, आंखों में चमक आ गई, क्योंकि एक छोटा सा प्यार पूरी जिंदगी बदल देता है।